चल कॉफी पीवांगे। मने चाय पसंद है। अरे तो टपरी पे जाना, जा जाके टपरी पे चाय पी। मेरे को क्या बता रही है? गामा में लाइट को नहीं आती। तारे यहाँ की शाम पसंद है। अरे दिन में तारे तेरा बाप निकालेगा। 1 घंटे के लिए लाइट कट जाएगी ना, गर्मी से फूल पड़ जाएगी तेरी। तेरे मखमल दे नहीं मिलते। सिराने की जगह तेरी बाँ पसंद है। अरे छाती में सोएगी तू अब मेरे, छाती में सोएगी। चल तेरे चंडीगढ़ घुमा रहा हूँ। चंडीगढ़ नहीं, मने तेरा गाँव पसंद है। अरे चूल्हे पे खाना बनाएगी, फूक मारते मारते फेफड़ा फट जाएगा तेरा। मने तेरा गाँव पसंद है। गौशाला में घुस के दूध निकालेगी भैंस का, दूध निकालते निकालते मुंह निकल जाएगा तेरा। मने तेरा गाँव पसंद है। फोन चलाएगी, नेट नहीं चलेगा, छत पे जाएगी। मने तेरा गाँव पसंद है। अरे टट्टी करने भी खेत में जाएगी। मने तेरा गाँव चुप हो जा।